सो गाइज अभी सुबह सुबह का वक्त है। ताज़ी ताज़ी हवा कॉलोनी के अंदर जाना स्टार्ट हो गई है सुबह से। सो गाइज सोकर उठ के आए हैं और चाय हो रही है सुबह सुबह से। सबसे पहले तो मैं यहाँ से लेकर वहाँ तक आपको पूरी प्रोग्रेस चेक कराता हूँ। बच्चे इनमें तो निकलेंगे दोस्तों। फर्टाइल अंडे की पहचान देखिए ये होती है। मैंने सोचा क्यों ना वीडियो बनाकर आप सभी को अपडेट कर दिया जाए। पहले नीचे जाकर तैयार होकर आएंगे और उसके बाद फिर वीडियो बनाएंगे। तो गाइस अब हम वापस से ऊपर जा रहे हैं वीडियो बनाने। कॉलोनी पॉलिथीन वगैरह से कवर थी, अभी खोल ली हमने पूरी। फाइनली तैयार होकर आ चुके हैं। अब चलते हैं कॉलोनी के अंदर। सो गाइज अब हम आ गए कॉलोनी के अंदर और वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो हेलो गाइज, मैं हूं रोहित गुप्ता भोपाल से और वेलकम करता हूं आपकी और हमारे इस यूट्यूब चैनल भोपाली बर्ड्स लवर्स में दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, आज हम कुछ टॉपिक लेकर आए थे। हम सोच रहे थे कुछ वीडियो अलग यूनिक बनाएं, पर हुआ ये कि कॉलोनी में आकर मैंने देखा कुछ नुकसान थोड़ा और हो गया है। नुकसान इस कारण से हुआ है दोस्तों क्योंकि अभी मौसम जो है कभी गर्म चल रहा है, कभी बारिश हो जा रही है, फिर उसके बाद धूप निकल आ रही है, उमस वगैरह हो जा रही है। अब क्या हुआ है ये कॉलोनी में आपको आगे दिखाता हूँ। अभी हम लोग प्रोग्रेस वीडियो ही इसको बना लेते हैं, तो आप ये भी देख लेंगे कि मटकियों के अंदर क्या क्या चल रहा है। और मैंने बहुत सारे अभी यहाँ पर कुछ एग्स वगैरह फेंकेंगे, तो लगभग 22 से 23 एग थे कुछ ये। और इन एग्स की क्वांटिटी जो थी वो बहुत ज़्यादा थी दोस्तों। ये एग्स मैंने इसलिए फेंके क्योंकि ये अनफर्टाइल थे। अनफर्टाइल मतलब कि इनके अंदर जो थे चिक्स नहीं थे। मैंने पूरे एग्स चेक किए दोस्तों, उसके बाद मुझे समझ में आया कि अनफर्टाइल एग थे। बहुत सारे एग्स मैंने फ्लैश के ऊपर रखकर मोबाइल की लाइट में चेक करे, जिससे कि मुझे पता चला कि इनका टाइम तो हो गया था पर उसमें से बच्चे नहीं निकल रहे थे। और अगर 18 से 20 दिन, 22 दिन, 23 दिन हो जाते हैं, 25 दिन हो जाते हैं, तो आप लोग भी यही करा करें दोस्तों। उससे आपको प्रॉफिट मिलेगा। प्रॉफिट ये मिलेगा कि जब अंडे उठाकर आप फेंक देंगे उस फीमेल के, तो वो 8 से 10 दिन में दोबारा अंडे दे देगी। मतलब उन खराब अंडों पर बैठकर वो अपना समय जाया नहीं करेगी। तो आप इस वीडियो में देखिएगा दोस्तों मैंने कितने सारे एग फेंके हैं और मटकियों में क्या चल रहा है ये मैं आपको दिखाई देता हूँ। तो बहुत सारे अंडे तो मैंने फेंक दिए निकाल कर, और मटकी में जो चल रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करे वीडियो को करते हैं स्टार्ट। पर उसके पहले जिन दोस्त भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को करिए सब्सक्राइब, वीडियो को करिए एक लाइक। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। सो गाइज ये है हमारी बजीज पैरोट की कॉलोनी और मैं आपको दिखाता हूँ। पहले बजीज पैरोट देखिए और उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि जब कोई नुकसान हमारी कॉलोनी में हो जाता है तो क्या करना चाहिए। उसके बाद इमीडिएट प्रॉफिट भी होता है, वो प्रॉफिट भी मैं आपको दिखा दूंगा। अंडे तो दोस्तों मैंने जो है लगभग 2 से 3 दिन पहले, 4 दिन हो गए फेंक दिए थे अंडे। और मैंने जो वीडियो है वो इसके अंदर ऐड कर दिया। आप देख सकते हैं कितने सारे अंडे जो है यहाँ पर हमारी कॉलोनी के अंदर हमने फेंके थे दोस्तों। तो अंडे फेंकने से जो प्रॉफिट हुआ है वो भी मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो के साथ बिल्कुल आप बने रहिएगा। और इतने सारे अंडे खराब होने का रीज़न ये था दोस्तों, देखिए मौसम में आपको बाहर दिखाता हूँ। यहाँ पर देखिए अभी धूप हल्की हल्की सी आई हुई है, मतलब जिसको हम बोलते हैं उमस वाला मौसम। मतलब कि हल्की धूप रहती है, फिर उसके बाद हल्का हल्का जो है पानी वगैरह यहाँ पर गिर रहा है और हल्का हल्का मौसम जो है ठंडा गर्म इस टाइप से होता रहता है। तो यहाँ पर जाली लगी है, फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए, तो इस तरह का मौसम दोस्तों जब होता है तो इसमें लॉस जो है सबसे ज़्यादा बर्ड्स को होता है। वो मटकी में बैठे रहते हैं, उनके एग्स को सबसे ज़्यादा लॉस होता है। तो अब दोस्तों हमें लॉस और प्रॉफिट क्या हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले तो मैं यहाँ से लेकर वहाँ तक आपको पूरी प्रोग्रेस चेक कराता हूँ और उसके बाद प्रॉफिट जो हुआ है दोस्तों वो भी आपको बता दूंगा बीच में ही वीडियो के अंदर चलते चलते। तो बने रहिए दोस्तों वीडियो के साथ। अब यहाँ से हम लोग जो है प्रोग्रेस स्टार्ट करते हैं। ये देखिए फीमेल आ गई थी 1 नंबर की और फीमेल के साथ यहाँ पर उसके होंगे बच्चे। तो ये देख लिए दोस्तों, यहाँ पर 2 चिक्स मटकी के अंदर आपको दिख रहे होंगे अवेलेबल। और जो लॉस हुआ है वो मैंने आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। वो देखिए पीछे आपको दिख रहे होंगे 3 अंडे। खैर इसमें तो 3 ही अंडे खराब हुए दोस्तों। पीछे वाली इधर की मटकियों के अंदर 14 नंबर मटकी के जो अंडे पिछली बार फूटे थे, आप यकीन मानिए वो फोड़े फीमेल ने इसलिए थे क्योंकि वो अंडे पूरे ही खराब थे दोस्तों। उसके बाद जो 4 अंडे बचे थे, 7 अंडों में से 3 फोड़ दिए थे और जो बाकी के अंडे बचे हुए थे वो भी दोस्तों पूरी तरह खराब अंडे थे। तो इस फीमेल ने वो अंडे जो है वहाँ पर 3 अंडे पहले फोड़ लिए थे और 4 अंडे हमने फेंक दिए चेक करने के बाद। तो अभी वहाँ तक हम चलेंगे और वहाँ पर जो प्रॉफिट हुआ है इस एरिया में वो प्रॉफिट भी मैं आपको आगे बताता हूँ। तो देख लीजिए दोस्तों, 2 बच्चे हैं, काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं और देखिए पर वगैरह खोल रहे हैं, घूम रहे हैं मटकी के अंदर, मतलब हेल्दी हैं। आइए अगली मटकी देखते हैं। इस मटकी के अंदर दोस्तों फीमेल ने लेट एग देना चालू किए थे, तो अब लेट हो गई है। तो देख लीजिए यहाँ पर अंडे भी उसके जो है बाद में ही फर्टाइल होंगे, मतलब कि इसमें से चिक्स जो है थोड़ा लेट निकलेंगे। तो 3-4 अंडे हैं। आगे देखते हैं। इस मटकी के अंदर दोस्तों पूरे अंडे मैंने उठाकर फेंक दिए हैं। एक ये मटकी है
है, एक ये 16 नंबर मटकी है, एक ये ऊपर 14 नंबर मटकी है और 2-3 मटकी उधर की भी हैं, अभी मुझे याद नहीं है, मैं आपको आगे चलते चलते वीडियो में बता देता हूँ। तो यहाँ पर तो आपने देख लिया अंडे कुछ रखे हैं, यहाँ पर 3 नंबर मटकी के अंदर हमने पूरे अंडे फेंक दिए थे। आइए 4 नंबर मटकी चेक करते हैं, 4 नंबर मटकी में क्या है। ये देखिए यहाँ पर एक अंडा आपको देखने को मिल रहा होगा दोस्तों, इसके भी अंडे हमने फेंक दिए थे, तो एक अंडा इसके अंदर आ गया है, मतलब कि दोबारा से अंडे आना हो चुके हैं स्टार्ट। तो ये होता है दोस्तों प्रॉफिट, जब आप अंडे उठाकर फेंक देते हैं तो फीमेल जो है दोबारा से अंडे वगैरह देना स्टार्ट कर देती है। आइए आगे देखते हैं 5 नंबर में क्या हुआ है दोस्तों, मुझे बिल्कुल भी नहीं पता, जो होगा आपके सामने होगा। तो इसमें 3 अंडे रखे हैं दोस्तों और इन्हें मैं अभी चेक कर लेता हूँ, अगर ये अनफर्टाइल होंगे तो हम इन्हें भी उठाकर फेंक देंगे। तो अंडे जो है दोस्तों कॉलोनी में कम इसलिए हुए हैं क्योंकि जो मौसम है वो साथ नहीं दे रहा था बर्ड्स का। अब थोड़ा थोड़ा जब ठंडा होगा धीरे से, उसके बाद बर्ड्स को प्रॉफिट होना स्टार्ट होगा। तो ये देखिए दोस्तों आपके सामने अंडे का छिलका आपको दिख गया होगा, फीमेल बैठी हुई है, बच्चा निकाल लिया है, ये पैर जो है बच्चे का ही दिख रहा है। यहाँ वाली फीमेल्स काफ़ी चिल्ला रही हैं, गदर कर रही हैं। ये जो 2 फीमेल्स हैं 7 नंबर में, उन्हें भी दिखाता हूँ। तो 6 नंबर में तो आपने देख लिया, ये अंडे का छिलका भी पड़ा है, फीमेल भी बैठी हुई है और एक बच्चा या 2 एक बच्चे होंगे, अंडे में से बच्चे अब यहाँ पर निकलेंगे। तो यहाँ तो हमें टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। ये मटकी जो थी दोस्तों, इन्होंने दिए थे पूरे के पूरे 13 अंडे। जी हाँ दोस्तों 13 अंडे दिए थे, इनके 13 अंडे भी मैं आपको दिखा देता हूँ वीडियो के अंदर। तो ये 13 अंडों में से दोस्तों हमने जो है लगभग 7-8 अंडे जो ख़राब थे वो फेंक दिए थे और उसके बाद कुछ अंडे उठाकर यहाँ पर हमने अंदर वापस रख दिए थे। तो उन अंडों को हम देख लेते हैं, जो सही अंडे थे उनमें से चिक्स निकलना भी स्टार्ट हुए हैं या फिर नहीं हुए। तो दोस्तों अभी तो नहीं हुए, मुझे लग रहा है ये फीमेल एक बाहर आ गई है और ये 4 अंडे लगभग यहाँ पर हमने वापस रख दिए थे। तो इनमें तो दोस्तों बच्चे बनेंगे क्योंकि हमने चेक कर लिए थे। आगे देखते हैं कि क्या चल रहा है। ये यहाँ वाली फीमेल उड़ गई तो मैं आपको चिक्स दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों काफ़ी बड़ा चिक्स यहाँ पर निकला है, एक चिक्स है, बड़ा चिक्स है। अब देखते हैं आगे यहाँ पर अभी जो है अंडे वगैरह और कितने इनके फर्टाइल होते हैं। थोड़ा सा मौसम गर्म होता है या फिर जो उमस वाला मौसम होता है उससे कम फर्टिलिटी होती है। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर तो मुझे लग रहा है कि ये एग जो है फर्टाइल नहीं है, इसमें से एक ही एग मुझे फर्टाइल दिख रहा है, बाकी अंडे फर्टाइल नहीं है। अब देखेंगे हम आगे क्या पोजीशन होती है। फर्टिलिटी कुछ इस बार दोस्तों कम हुई है क्योंकि मौसम सही नहीं है, बाकी हमने जो है कोर्स वगैरह तो पूरा ही कराया था। ये देखिए कुछ मटकी के अंदर जो आप देख सकते हैं चिक्स कितने हेल्दी हैं। ये मटकी है 9 नंबर मटकी दोस्तों और इसके अंदर लगभग 3 बच्चे मुझे दिख रहे हैं और तीनों चिक्स काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। बहुत अच्छे से यहाँ पर तीनों चिक्स को की फीमेल जो है वो फीड करा रही है। तो आगे देखते हैं दोस्तों इस मटकी के अंदर क्या चल रहा है। यहाँ पर एक चिक्स निकल आया है, 3 अंडे यहाँ पर रखे हुए हैं। अभी देखते हैं और अंडे भी वहाँ पर जो है वो फर्टाइल हैं इसके। और आगे देखते हैं यहाँ पर, अरे इसमें तो बच्चे ही बच्चे हैं दोस्तों। रेड आइस की हमारी ये वही वाली फीमेल है, बड़ी सुंदर। और इसके बाद वाली जो फीमेल है इसके अंडे हमने पूरे फेंक दिए थे, वहाँ भी देखेंगे क्या हो रहा है। पर ये यहाँ पर आप देख सकते हैं रेड आइस के कुछ चिक्स निकले हैं। एक तो रेड आइस ही दिख रहा होगा आपको, बड़ी सी आंखें हैं, बड़ा भी हो चुका है ये जो सबसे पहले नंबर पर बैठा है यहाँ से। और उसके बाद ब्लैक आइज़ है, उसके बाद पता नहीं फिर वो भी शायद रेड आइज़ ही होगा, उस तरफ मुझे दिख नहीं रहा है। तो 3 बच्चे जो है इसमें से निकल चुके हैं दोस्तों। आगे देखते हैं आगे की मटकियों में क्या चल रहा है। आगे वाली मटकी के अंदर दोस्तों मैंने जैसा कि आपको बताया था इसके अंडे जो थे फर्टाइल नहीं थे 12 नंबर मटकी के, तो हमने पूरे अंडे उठाकर इसके फेंक दिए दोस्तों। उम्मीद है जल्दी ये फीमेल जो है अंडों पर आ जाएगी और आ नहीं जाएगी, आ चुकी है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर आपको इसके वेंट के पास में फूला फूला दिख रहा होगा, जिसका मतलब ये है कि दोबारा अंडे बहुत जल्दी देने वाली है। और अब फर्टिलिटी ज़्यादा बढ़ेगी दोस्तों क्योंकि उमस वाला मौसम थोड़ा थोड़ा कम होता जाएगा, जिसके कारण फर्टिलिटी अब बढ़ेगी। इस फीमेल ने दोस्तों लेट अंडे देना स्टार्ट करे थे, तो मुझे नहीं लगता कि इसमें से बच्चे निकले होंगे, पर फिर भी मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर 5 अंडे रखे हैं और बच्चे इनमें तो निकलेंगे दोस्तों। फर्टाइल अंडे की पहचान देखिए ये होती है, बिल्कुल अंडे एकदम साफ़ होते हैं, क्लीन एंड नीट एंड क्लीन दिखते हैं आपको, और अंडे का कलर से ही समझ में आ जाता है कि वो फर्टाइल है या फिर नहीं है। तो ये पूरे अंडे फर्टाइल है, मुझे तो अलग ही दिख रहे हैं दोस्तों, पहचान हो जाती है धीरे धीरे करके। अब आ जाते हैं 14 नंबर मटकी पर, जिसके अंडे हमने पूरे उठाकर फेंक दिए थे। देखते हैं इसके अंदर क्या है दोस्तों। अभी देख लीजिए अंडे नहीं आए हैं, मतलब कि हमने अभी 4 से 5 दिन हुए अंडे फेंके हुए, जो कि मैंने आपको अभी आगे पहले वीडियो दिखाया ऐड करके। तो 4-5 दिन पहले हमने अंडे फेंके हैं, अभी तक अंडे आना स्टार्ट नहीं हुए। इस मटकी में तो नहीं आए हैं, उधर वाली मटकी में आ गए हैं और शायद 16 नंबर में भी जहाँ तक आ गए होंगे। तो देखते हैं, पहले 15 नंबर चेक करते हैं। 15 नंबर के अंदर दोस्तों एक चिक्स निकला है, बाकी के अंडे मुझे लग रहा है अनफर्टाइल है। तो अब हम क्या करेंगे दोस्तों, इस कंडीशन में मैं आपको बताता हूँ। अगर अंडे अनफर्टाइल होंगे, एक ही बच्चा ये फीमेल बैठकर पालेगी, तो इसका टाइम ज़ाया होगा। सेम एज केस के जो चिक्स होंगे दोस्तों, जिस मटकी के अंदर फीमेल अच्छा पाल रही होगी, हम उठाकर यहाँ से वहाँ पर शिफ्ट कर देंगे और उनको बैलेंस कर देंगे। लगभग 4-4, 5-5 बच्चे हम, 4 बच्चे 3 बच्चे हम सबको दे देंगे, जो ज़्यादा अच्छी फीमेल जो बच्चों को पाल रही हैं। और बाकी ये फीमेल जो है फ्री हो जाएगी, इसके अंडे फेंक देंगे तो ये दोबारा से जल्दी अंडे देगी। तो ये एक प्रक्रिया होती है दोस्तों, इससे कि आप ज़्यादा बच्चे निकाल सकते हैं। खैर ऐसा नहीं करना चाहिए, पर अब एक बच्चा पालना भी कहाँ तक उचित होगा, आप खुद बताइए दोस्तों। तो आ जाते हैं अब हम 16 नंबर मटकी पर, और मुझे लगता है
16 नंबर मटकी के अंदर तो अंडे आ जाना चाहिए, क्योंकि ये फीमेल जो थी मुझे अंडों पर दिखी थी, कल या परसों मैंने देखा था। तो फीमेल तो बड़े ज़ोर से बैठी है दोस्तों, इसके पूरे अंडे हमने उठाकर फेंक दिए थे। और यहाँ पर मुझे लग रहा है कि एक अंडा है, क्योंकि इसके पर वहाँ से मुझे हल्के से उठे हुए दिख रहे हैं, तो थोड़ा सा इसको डिस्टर्ब। एक अंडा, जी हाँ दोस्तों, ये देखिए एक अंडा तो फिर आ चुका है। और यही है दोस्तों रिज़ल्ट, मतलब कि अगर आपके जो फीमेल्स के अंडे अगर ख़राब हो जाते हैं और अगर वो उस पर दोबारा बैठ रही है और दोबारा अंडे नहीं दे रही, तो आप क्या करें, अंडों को फ्लैश लाइट में चेक करें, मोबाइल की फ्लैश लाइट में। अगर उसमें नसें बनी नहीं दिखती हैं, इस पर एक पूरा वीडियो है, आप जाकर मेरे चैनल पर देखेंगे, एग फर्टिलिटी के ऊपर आप समझ जाएंगे किस तरह से आप पहचान सकते हैं कि अंडे फर्टाइल हैं या फिर नहीं है। तो अंडे उठाकर फेंक दें, तो ये प्रॉफिट होगा आपको कि जल्दी से अंडे आ जाएंगे। और ये अंडे दोबारा वाले जो आएंगे, ये तो लगभग मेरे हिसाब से पूरे फर्टाइल ही होंगे अब आने वाले, तो अब डिस्टर्ब नहीं करते हैं। आगे चलते हैं। 17 नंबर खाली है दोस्तों, 18 नंबर में फीमेल नहीं है, क्योंकि हमारे पास फीमेल कम है इसलिए ये मटकी खाली है, वरना इनमें भी फीमेल होती हैं और अंडे वगैरह होते। तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक फीमेल हमारी बैठी है और इसके पूरे अंडे फर्टाइल हैं। लेट देना अंडे इसने स्टार्ट करे थे, अब इसमें से चिक्स भी थोड़ा सा लेट निकलेंगे, तो आगे जो है इसके बच्चे जब निकलेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा। बड़ा ही सुंदर कलर है इस फीमेल का। और आइए अगली मटकी देखते हैं। 20 नंबर वाली मटकी के साथ फिर ट्रेजेडी हुई थी दोस्तों। इसकी फीमेल जो है वहाँ सामने 22 नंबर की मटकी में घुस गई थी और एक ऑलरेडी उसमें एक फीमेल थी, मतलब 2 फीमेल तो वहाँ 7 नंबर में है ही, और यहाँ 22 नंबर में भी 2 फीमेल हो गई हैं, मतलब कि 2 22 नंबर भी 22 है और देखिए 2 फीमेल भी अंदर। तो वहाँ तक हम चलते हैं, पहले 20 में देखते हैं, सॉरी 20 में तो कुछ भी नहीं है। यहाँ पर 21 के अंदर भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि फीमेल्स कम है और कम होने के बावजूद भी यहाँ पर 2 फीमेल ने एक मटकी घेर ली है, तो ऑलरेडी 2 मटकी तो खाली इन्होंने ही कर दी हैं। इसमें अंडे आना होगा स्टार्ट। अब पता नहीं दोस्तों कौन अंडे दे रहा है कौन नहीं दे रहा है दोनों में से, बट अंडे आ रहे हैं, दोनों अच्छे से मिलजुल कर रह रही हैं, देख लीजिए यहाँ पर। तो देखते हैं आगे क्या होता है। वो देखिए वो अंडे वगैरह सेत रही, तो हो सकता है वो ब्लू वाली फीमेल के ही अंडे हों और ये फीमेल इधर बैठी तो इसके ना हो। अब देखते हैं आगे क्या होता है दोस्तों, आगे पता चलेगा। यहाँ वाली मटकी खाली है। 24 नंबर मटकी के अंदर तो बच्चे आ जाना चाहिए दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, बच्चे हैं इसके अंदर, 1 2 बच्चे तो मुझे दिख गए दोस्तों, और पता नहीं कितने बच्चे हैं आगे देखेंगे। अभी हम उसको ऊपर से थोड़ा सा हटाकर, यहाँ पर हो सकता है बच्चे ज़्यादा भी हों, तो 2 ही बच्चे हैं दोस्तों और लगभग एक अंडा। हाँ जी हाँ दोस्तों, बस एक ही अंडा पड़ा हुआ है, तो नहीं 2 अंडे हैं, 2 अंडे हैं, एक उस तरफ मुझे दिखा नहीं था, तो उसमें से भी बच्चे वगैरह आगे निकल सकते हैं, क्योंकि एक बच्चा देखिए कितना बड़ा, एक कितना छोटा, डिफरेंस देख सकते हैं आप। तो अंडे बाद में भी इनमें से बच्चे वगैरह आ सकते हैं। ये मटकी तो खाली होगी क्योंकि फीमेल है ही नहीं उतनी हमारे पास कॉलोनी में। तो ये देखिए दोस्तों, ये हमारी कॉलोनी प्रोग्रेस रही इस बार की। और फिर नीचे जो फिंचेस हैं उसकी भी कॉलोनी प्रोग्रेस कुछ लोग पूछ रहे थे, तो हम फिंचेस की प्रोग्रेस अगले वीडियो में दिखाएंगे दोस्तों। आज का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। आप किस शहर से हमारा ये वीडियो देख रहे हैं वो भी आप कमेंट करें। आपको हमारा वीडियो कैसा लगता है दोस्तों वो भी आप कमेंट करें। अगर कोई डाउट है वो भी कमेंट करें। मिलते हैं फिर किसी अगले इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइस।